नमस्कार, आज हम बनाएंगे मक्के के आटे के गुलगुले। बहुत अच्छे लगते हैं, यूपी साइड में फेमस है ये। हमने एक प्लेट में ड्राई फ्रूट्स ले लिया है, 1 कटोरी शक्कर, 1 कटोरी गेहूं का आटा और 4-5 छोटी इलायची। अब गेहूं के आटे को मक्के के आटे में मिक्स कर देंगे, अच्छे से फेंटेंगे। इसमें एक भी गुठलियाँ ना हो, धीरे थोड़ा थोड़ा पानी करके मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम कुटी हुई इलायची डालेंगे, 1 कटोरी शक्कर डालेंगे और इसमें बारीक कटी हुई ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे क्लॉकवाइज। फिर इसमें डालेंगे हम वाला सोडा। सोडे को भी अच्छे से फेंट लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें आप देखिए पूरे बबल्स आ गए हैं, बबल्स दिख रहे हैं पूरे। अब इसको 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। हमारा 15 मिनट हो गया है। ये देखिए हमारा पेस्ट पूरा तैयार हो गया है, कितने अच्छे से दिख रहा है। अब हम इसको अच्छे से हाथ से भी क्लॉकवाइज अच्छे से फेंटेंगे। फेंटने के बाद हमने कढ़ाई रख दिया है गरम होने के लिए। तेल हमारा हो गया है गरम। ये देखिए, अब हम छोटे छोटे गुलगुले डालेंगे और इसको अच्छे से सुनहरे कलर में पकाएंगे। अच्छे से पलट पलट करके इसको पका लेंगे कि अंदर ये कच्चा ना रहे। ये देखिए हमारा गुलगुला पूरा सुनहरे कलर में हो गया, अच्छा डार्क, कितना प्यारा दिख रहा है। आप ज़रूर ट्राई करें, यूपी का ये फेमस गुलगुले हैं, ज़रूर बना के खाएं। ये देखिए हमारे गुलगुले तल गए हैं। थैंक यू वॉचिंग।